अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आप में से जो भी लोग यूके का अकाउंट बनाना चाहते हैं, आपको पता है कि पाकिस्तानी अकाउंट मोनेटाइज नहीं होते, यूके और यूएस के अकाउंट मोनेटाइज होते हैं। और यूके और यूएस के अकाउंट में ये फ़र्क है, यूएस का जो अकाउंट है उसका विड्रॉल हम पाकिस्तान में नहीं कर सकते, लेकिन जो यूके का अकाउंट है उससे हम पैसे विड्रॉ पाकिस्तान में भी कर सकते हैं। तो जो भी यूके का अकाउंट बनवाना चाहते हैं तो मुझे इंस्टा पे डीएम कर लें या फिर टिकटॉक पे। थैंक यू सो मच।